अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू आवर चैनल। और तो आज आप देखेंगे गुल अहमद का बहुत ही प्यारा सूट। तो चिकनकारी का ये सूट है कंप्लीट, आप देख सकते हैं। ये इसकी शर्ट का फ्रंट साइड है, ठीक है। तो ऑफ वाइट है और ऑफ वाइट पे ऑफ वाइट कलर की ही चिकनकारी हुई हुई है, चिकनकारी का काम हुआ हुआ है। ये करीब से आप देख सकते हैं, इसके ऊपर बहुत ही फिनिशिंग से अच्छे से काम हुआ हुआ है। देन उसके बाद ये इसका गला, तो इसका कंप्लीट नेक है, उसके ऊपर भी एम्ब्रॉयडर्ड वर्क है मल्टी कलर में, ठीक है। तो ये मल्टी कलर में कुछ वर्क हुआ हुआ है बहुत ही खूबसूरत सा। और ये इसकी दामन जैसा कैटलॉग में है सेम उसी तरीके की ये ड्रेस है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके साथ एक एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टा दिया हुआ है। तो यहाँ पर लॉन का ही एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टा है ये। और इसके ऊपर जो साइड वर्क हुआ हुआ है ना सारा, वो मल्टी कलर में है, जो गले के ऊपर काम हुआ हुआ है वहाँ पे। और यहाँ पर इसके साथ भी जो पट्टी में सारा वर्क हुआ हुआ है ना, वो एम्ब्रॉयडर्ड ही है और वो मल्टी कलर का काम हुआ हुआ है। उसकी देन इसकी स्लीव्स हैं, इसकी स्लीव्स बिल्कुल सिंपल है। और इस यहाँ पर जो है इसके ऊपर एम्ब्रॉयडर्ड वर्क फिर दोबारा से हुआ हुआ है। ये जो एम्ब्रॉयडर्ड वर्क है ये मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ। तो ये आप देखें कितनी फिनिशिंग के साथ इसका काम हुआ हुआ है। ये इसकी ट्राउज़र है और इसका जो बैग है वो ये रहा। और ये इसका बैग है, ठीक है। इसका बैग भी बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, मतलब बैग बिल्कुल सिंपल है, इसकी ट्राउज़र सिंपल है और इसकी जो फ्रंट है उसके ऊपर एम्ब्रॉयडर्ड वर्क है कंप्लीट। देन इसके साथ कुछ पेचेस वगैरह भी दिए हुए हैं, ठीक है। ये इसके पेचेस हैं, ये भी पेचेस दिए हुए हैं। तो ये जो यहाँ पर इसके दामन के ऊपर लगे हुए हैं ना, ये आप यहाँ पर लगा सकते हैं इसके ये पेचेस, ठीक है। तो एक इस साइड पे और एक उस साइड पे लग जाएगा, तो ये बहुत ही प्यारा लगेगा। देन इसके साथ एक और पेच दिया हुआ है जो आप दामन वगैरह पे लगा सकते हैं। और फिर इसके साथ जो इसके पांचे हैं, ठीक है, उसके लिए अलग से पेचेस गिवन है और वो पेचेस ये रहे, तो वो ये आप ट्राउज़र पर लगवा सकते हैं। तो ये कंप्लीट कैटलॉग की तरह है। और गुल अहमद का ये सूट है 3 पीस लॉन का, ठीक है। दुपट्टे पर और शर्ट पर चिकनकारी का काम हुआ हुआ है। और इसकी जो ओरिजिनल प्राइस है वो आप देख सकते हैं 12,990 है, 13,000 तक का ये सूट है, जो कि सिर्फ आपको 9,000 में फ़ाइनल मिलेगा। तो ये इसकी एक कंप्लीट लुक मैं आपको दिखा देती हूँ, इसका काम मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ, ठीक है। और अगर आप ये लेना चाहते हैं तो फिर आप हमसे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।